विजन शेयर करने के लिए मैं तैयब साहब आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगा आपने जिक्र किया कि वकला आगे हैं जो भी हालात हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप अगर तारीख उठा के देखें वकला की और पाकिस्तान की जब से पाकिस्तान बने और अब तक आ, मतलब बीस साल मेरे भी हो गए हैं और मेरी जो लाइफ में गुजरा है जो दो हजार साल चीफ साहब की तहरीक उसमें फ्रंट लाइन में और जितना सफर आ, ये कम्युनिटी उस दौर में हुई है आ, देखें हमार हम हमारे साथ वकालत ही हमारा सब कुछ है हमने दो साल स्ट्राइक्स की मतलब हम वकालत नहीं करेंगे तो हमारी तो अर्निंग तो हमारी हमारी वकालत है लेकिन इस मुल्क के लिए जुडिशरी के लिए आइन के लिए जो कुर्बानियां वकला ने दी इससे पहले भी वकलाश शहीद हुए वकलाश जेलों में गए तशद हुए हम पे एफ आई आरज हुई हम कभी पीछे नहीं हटे और इन शाह आगे भी जब कभी भी कहीं भी किसी मिसबत इकदाम की ज़रूरत पड़ी तो ये आप यकीन रखें कि ये कम्यूनिटी कभी भी आ, ये काला कोर्ट जिसने पैदा हुआ है ना ये कभी पीछे नहीं हटेगा चाहे जहाँ कानून की बात होगी और अजिया के बात होगी हमारे आयन की बात होगी और हमारे मुल्क की सालमियत की बात होगी हम हर जगह देखें आप चैम्बर वाले हमारे ट्रेड वाले जो हमारे यूनियंस हैं हमारे जो भाई हैं वो इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी हैं और जहां भी आपको हमारी जरूरत पड़ी इनशाला हम आपको नजर आएंगे फ्रंट लाइन पर नजर आएंगे और जहाँ तक आपने जिक्र किया कि आ, अपनी एक बिजनेस कमेटी बनाएं जो आपको सपोर्ट करे तो इन शह उस पर भी हम अपने मसजूद मैम्बरान हमारे इधर बैठे हुए हैं उनके साथ मशावरत से हम अपनी इन शीम तश्ील देंगे हमारे पास इन शाला यहाँ प्रोफेशनल्स हैं हमारे पास हर किस्म की एक्सपर्टीज़ यहाँ पर मौजूद हैं चाहे वो कॉपरेट में हों चाहे वो लेबर में हों चाहे वो सिविल में हों और इन शो एक अच्छे प्रोफेशनल टीम हम देंगे और एतमाद के साथ देंगे और जो जिस एतमाद के साथ आप यहाँ आए हैं इन एतमाद के साथ ही वापस भी जाएंगे और इनशाला आपको नजर आएगा काम तो हमारा आपस में जितनी भी मेरी तो ये विजन है कि जितनी भी स्टेक होल्डर्स हैं जितनी भी डिस्ट्रिक्ट कमेटीज हैं उसमें जहाँ बाकी स्टेक होल्डर्स की नुमाइंदगी होती है वहाँ चैम्बर्स की नुमाइंदगी हो वहाँ हमारे वकला की नुमाइंदगी हो चाहे वो रूल लॉ एंड आर्डर्स की सिचुएशन से रिलेटेड कोई कमेटी हो या और भी जो कमेटियाँ डिस्ट्रिक्ट में चाहे वो डी या डी के अंडर जो भी बनती हैं उसमें हर तबके की हर स्टेक होल्डर की कमेट नुमाइंदगी होनी चाहिए ताकि वो अपना अपना रोल अदा कर सकें वो हर अपने यूनियन के नुमाइंदे हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन के नुमाइंदे हैं तो वो अच्छी तरह स्पेशली वकील आपको पता है ला रिलेटेड काम है हमारा जितने अच्छे तरीके से वो चीज़ें एक्सप्लेन कर सकते हैं लॉ एंड आर्डर से मतलब या बाकी चीज़ों की तशरी कर सकते हैं इंटरप्रेट कर सकते हैं तो शायद ही कोई और कर सकता हो तो इन आप लोगों ने पहल की आप लोग हमारे पास आए आपने इज्जत अफजाई की इन शाला आपकी इज्जत का जवाब इज्जत से देंगे और आपके साथ एक अच्छा लजान रखेंगे और बाकायदा एक कंटिन्यूस लिजान हम ये भी चाहते हैं कि जितने भी स्टेक होल्डर हैंड के उनके साथ एक अच्छा लिजान रहे हमारा और मैं हम ये भी चाहते हैं कि हम अप जहाँ अपनी कम्यूनिटी कम्यूनिटी के लिए हमारे भी अपने भी काफ़ी मसाइल होते हैं हम उसके लिए उजह जैस करते हैं इन शिश होगी कि इस प्रेमिस से बाहर निकल के अपनी सोसाइटी अपने माशरे के लिए भी हम जो पॉजिटिव रोल अदा कर सकते हैं वो हम मिलजुल के करेंगे या इन शह हमारी बार में ऐसे लोग अक्सीयत में मौजूद हैं कि जो मुस्बत अकदाम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं तो इन शाला आपको नजर आएगा आपके साथ एक अच्छा लजान रहेगा आपके साथ कंटिन्यूस मीटिंग रहेंगी और जो एम ओ यू आपने कहा है वो भी हम अपने मेम्बरान के मशावर से आप लोगों के साथ एक टीम बनाएंगे जो एम ओ यू भी आपके साथ साइन करेगी मैं एक बार फिर रमज़ान है आ, तो ज्यादा लंबी बात नहीं करते इन मौका आएगा ईद के बाद भी तो आपकी तरफ भी हम इन शह अपने मेमरान के साथ विजिट करेंगे और तो जहाँ आपको जरूरत पड़ी इन शाला आपको नजर आएंगे एक बार फिर मैं अपने मस्जिद मेबरान की जानब से काबीना की जानब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ थैंक यू आप लोग जहाँ आए और हमारी थैंक यू वेरी मच थैंक यू मैं तो आपको मशहूर हूँ जो आम की अगर वकला बरदरी पाकिस्तान में आन का तहफ़ नहीं करेगी तो हमारा मुल्क बर्बादी की तरफ जाएगा मुझे यकीन है कि वकला बरदरी इसमें अहम रोल अदा करेगी जो हमारे सियासी हालात देखें कहाँ जा रहे हैं तो यहाँ भी वकला का किरदार है कि आन से हटकर कोई बात नहीं होनी चाहिए दूसरा वकला बरिमाशरे में एक अहम किरदार अदा करती है और ला एंड आर्डर की तरफ तहफ़ फराहम करती है मुझे यकीन है कि हमारे ताजरों के लिए भी वो लड़ेगी ताजर क्योंकि पाकिस्तान की रीढ़ की हसियत रखते हैं और इंडस्ट्री रीढ़ की हसियत रखती है आजकल इंडस्ट्री के हालात इतने बुरे हो चुके हैं कि मैं आपको क्या बताऊँ ताजर पिसरा तो यहाँ आजकल रमज़ान में भी इंतज़ामिया हमारे ताजरों को तंग गाय बह तंग करती रहती है उसके लिए भी मेरा ये आपसे रिक्वेस्ट होगी वकलाबर से कि हमारे ताजरों के साथ भी वो खड़े हो जाए जो वो पाकिस्तान में ला एंड आर्डर के लिए खड़े होंगे और उनको आगे आना होगा ताकि हमारा आन जो है वो बच सके और हमारा मुस्तबल जो आने वाला मुस्तबल है हमारे अमानूल मस्तबल लोगों का जो गरीब तर लोग होते जा रहे हैं उनका तहफ्ज फायम कर सके मुझे यकीन है कि आपकी जमानत सेफ्टी जमानत जो ला की है उसमें आपका किरदार अहम होगा तो ये गुर्बत खत्म हो सकती है अगर वो कला बरदरी आगे आ जाए मुझे जो यकीन आता है के अंदर आने वाला वरना पाकिस्तान इतना बेहतरीन मुल्क है मैं जितने मुल्कों में आया हूँ दो चार पाँच मुल्कों से लेकिन अब देखा है कि पाकिस्तान उनसे खूबसूरत मुल्क है और पाकिस्तान में वो मिल रहा है वो चीज़ें हैं जो दूसरे मुल्कों में कम पाई जाती हैं हमारे अल्लाह ने चार मौसम दे रखे हैं उनमें हर चीज एक्सपोर्ट हम बढ़ा सकते हैं हम इंडस्ट्री को आगे लेके जा सकते हैं हम सी पैक से फायदा उठा सकते हैं गलगेज से लेकर ग्वादर तक अगर हमारी इंडस्ट्री लग जाए एक्सपोर्ट इम्पोर्ट बढ़ जाए और वकला बरदरी हमारा साथ दे और तफ्त दे सारे मिल के वो अपोजिशन के हों या वो बहुत सारे इकतेदार हों लेकिन मैश्यत के लिए उनको मुत होकर काम करना होगा वकला बरादी को ताकि हमारा ग्वादर आने वाला वक्त एक अब होगा वस्त एशिया रास्ते जो हैं वो इधर आएगी खरीदो फरोख्त करेंगी क्योंकि यूरोप उनको महंगा पड़ता है चाइना क्यों इंटरेस्ट ले रहा है चाइना का भी अपना मफाद है वो अब जो आए जो ले के जा रहा है भारत के पीछे समंदर से तो वो फोर्टी फाइव दिन दे लगते हैं उसको फोर्टी फाइव दे लगते हैं और ये ग्वादर से जब गत के रास्ते जो जाएगा सी सिर्फ छः और सात दिन लगेंगे जब वो हमारे इंटर होगा उसकी मशीनरी उसकी आ, जितनी टेक्नोलॉजी हमारे मुल्क में आएगी हमारा लेबर इस्तेमाल होगा हमें बहुत फायदा होगा और हम आगे चलेंगे और पाकिस्तान जिस तरह देखे ना कोरिया और ताइवान वगैरह छोटे मुल्क एक्सपोर्ट से टूरिज्म हम नहीं बढ़ा सके आज तक मैंने कई दफ़ा चैमरूम की सतह पे फेडरेशन की सतह पे कहा कि हमारा सबसे खूबसूरत तरीन इलाके कलाम है नथा गली है नरान का गान है अयोध्या है गोड़ा गली है यकीन करें ऐसे ये स्विट्ज़रलैंड से भी बहुत आगे है अगर इनकी तरफ गवर्नमेंट तोज्जो दे और टूरिज्म को तहफ़ दिया जाए टूरिज़्म और वकलाबराधी इसके लिए आवाज़ उठाए कि जो भी गैर मुल्की आए उसका तफ़ दिया जाए उसको कोई तकलीफ़ ना हो उसका हर किस्म का तहफ़ फराम किया जाए अगर टूरिज़्म बढ़ेगी ने कामयाबी की टूरिज्म से फायदा उठाया दुबई ने तो टूरिज्म से फायदा उठाया सिंगापुर हांगकॉन्ग टूरिज्म से फायदा उठाया आप चाइना का विजिट करें हांगचू से शंघाई उन्होंने एक घंटे की चला जो कि हरीपुर से लाहौर तक उसका सफर है और हांगचू उन्होंने सिर्फ टूरिज्म के लिए एक घंटे का सफर किया बड़ी रेल कार चला था तो वो आप विजिट करें आप यूरोप को भूल जाएंगे चाइना को देखने के लिए उनके विजिट कर लें उन्होंने आज सुबह को तरक्की दी लेकिन यहाँ हमारे यहाँ लाइड अर का इतना फुकदान हो गया इतना हो गया कि हम सर उठाने के काबिल नहीं गए जब तक वो कला आगे नहीं आएगी और आगे शाना बिशाना नहीं लड़ेगी और सही सम्मत को या अपोजिशन को नहीं बताएगी तो आगे हम नहीं चल सकते तो मेरी दुआ है कि आपको भी आपकी कबीना को भी कि इन ये बहुत अच्छा काम करेंगे और मुझे यकीन है कि मैं आपको दबुत भी दूंगा चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री में आने का आप हमारे यहाँ आएँ और हमारे ताजरों के मसाल सुने वो आगे तक पहुँचाएँ वो देखें और हमारे ताजरों के लिए वो जुड़ साइन करें ताकि जो हमारे गरीब ताजर है जो फीसें नहीं दे सकते या कुछ नहीं कर सकते उसके लिए आप एक अपनी कमेटी बना दें जो हमारा ताजर मुतासर हो वो उस कमेटी के पास आ जाए और वो उसके लिए तहफ़ फ्राह कर सकें मैं फिर एक दफ़ा असद खान साहब आपका सेक्रटरी शाह साहब आपका और आपकी कबीना का इंतई मशकूर हो उन्होंने हमें मौका दिया और हम आपके पास रहे हाफि आ, सदर तैयब स्वाति साहब की क्यादत में हरीपुर चैम्बर ऑफ कामर्स का वक्त जो है वो आ, बार एसोसिएशन में गया और नौमतब सदर जो हैं असद साहब और जनरल सेक्रटरी ज़िया बादशाह और उनकी काबीना को मुबारकबाद पेश की और मुल्की हालात के बारे में उन्हें उनसे तबादला ख्याल किया जिसमें इन्होंने अपनी तरफ से आ, ये तजवीज़ रखी कि चैम्बर और वला बरदरी मिल के, के मसाइल को हल करने में अपना रोल प्ले करें जिस तरह के बहुत सारे मसाइल हमारे डिस्ट्रिक्ट में भी दरपेश हैं और बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूशन जितने भी हैं वो किताबों की हद तक ही महदूद हैं उनको प्रॉपर जो है ग्राउंड में इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता तो इस हवाले से वला कम्यूनिटी और चैम्बर ऑफ कॉमर्स मिल के एक एम ओ यू साइन करेगी अन करीब और इन चीज़ों पर अपनी आवाज़ बनेगी और डिस्ट्रिक एडमिनिस्ट्रेशन को आ, कानून को नाफज करने के लिए आ, और इसमें वकला की तारीफ़ की है जब से पाकिस्तान बना है तब से लेके अब तक वकला का बहुत पॉजिटिव रोल है सदर चैम्बर ऑफ कामर्स ने अपने ख्याल का इज़ार इस तरह किया और साथ ही उन्होंने कहा कि जितना कॉन्स्टिट्यूशन की आ, सेफ्टी के लिए वकला बरदरी का होना आ, एक हमारे लिए बाख्र की बात है और वकला बरदरी है जिसकी वजह से आज तक कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सेफ़ है और आइन हमारा सेफ़ है और मुल्क जो है एक उन्नीस सौ तिहत्तर के कॉन्स्टिट्यूशन को अभी तक लेके चल रहा है और इसके साथ साथ इनकी तहरीकें भी किसी से ढकी छुपी नहीं है वो कला की पावर भी किसी से ढकी छुपी नहीं है और साथ ही साथ अभी के जो मुल्की हालात हैं इसमें भी वो कला अपना पॉजिटिव रोल प्ले कर सकते हैं और अब भी आ, हमें चैम्बर ऑफ सदर साहब ने ये बात कही है स्वाति साहब ने कि हमें अभी मिलजुल के इकट्ठे होकर बैठने की ज़रूरत है अगर मुल्की हालात को हमने बेहतर करना है वैसे भी हमारा मुल्क डिफ़ल्ट हो चुका है डिक्लेयर हो चुका है लेकिन प्रॉपर डिक्लेयर नहीं हुआ लेकिन इसके लिए हम तमाम स्टेक होल्डर्स को मिल के बैठने की ज़रूरत है और मिल बैठ के ही हम मसाइल का हल निकाल सकते हैं क्योंकि ये मुल्क हमारा है और इसमें हम लोगों ने रहना है इसमें हम कारोबार कर रहे हैं हमारी जायदादें इधर हैं हम प्रॉपर इसी मुल्क के शहरी हैं और इस मुल्क की खातर हमें सबको इकट्ठा होना है सदर तैयब स्वाति ने इन्हें हरीपुर चैम्बर बार एसोसिएशन को सदर साहब को उनकी काबीना को हरीपुर चैम्बर ऑफिस में आने की दावत दी है और इन शाला उन्होंने वो दावत कबूल कर ली है और बहुत जल्द वो हरीपुर चैम्बर ऑफिस का दौरा करेंगे